सुनो, हाँ पता है मुझे कि मुझे तुम्हारा नाम नहीं लेना पड़ेगा। तुम सुन लोगी कि मैं किसे कह रहा हूँ। तुम सुनने में माहिर हो जैसे मैं कहने में माहिर हूँ। अक्सर मैं यही सोचता हूँ कि तुमने भी कुछ कहा होता, कुछ ऐसा बोला होता जिसे सुनकर मैं तुम्हारे प्रेम से सिहर उठता। लेकिन तुम इतना कहाँ बोलती हो। मेरे बोलने पर हाँ हूँ करती हुई बातों को तेजी से बढ़ाती हो। तुम्हारे लबों की खामोशी लफ्ज़ों में कंजूसी ज़रूर करती है, लेकिन तुम्हारी आंखों का शोर मेरे रोम रोम में मछली जैसी तड़प उठा देता है। काश तुमने भी अपने बारे में कुछ बताया होता, कुछ ऐसा गुनगुनाया या सुनाया होता जिससे मैं समझ सकता कि तुम्हारी रूहानियत का मौसम कैसा है। तुम आज जिन काले रंग के कपड़ों के अंधेरे में अपनी चमक को छुपाने की कोशिश करते हुए बाड़े के पीपल के पास आई थी, तो तुम्हारे कृष्ण केशों और कपड़ों के बीच जो चेहरा चमक रहा था उसको मेरी आंखों ने अपने भीतर कुछ इस कदर बैठा लिया है कि एक बारगी असल का अंधापन भी तुम्हारी उस तस्वीर को मेरे अंतस से मिटा नहीं पाएगा। पीपल के नीचे खड़ी तुम अमावस्या का चंद्रमा बन रही थी, लेकिन तुमसे ही कुछ दूरी पर किसी झरोखे से तुम्हें ताकता हुआ मैं चकोर बनकर तुम्हारे पूर्णिमा बनने के इंतजार में बैठा था। गश खाकर जो कबूतर पीपल से ज़मीन पर आ गिरा था वो असल में नहीं गिरा था, बस मेरी कल्पना में मैं उस भांति तुम्हारे नज़दीक पहुंचकर तुम्हारे हाथों की कोमलता को महसूस करना चाहता था। मुझे प्रेम बरबस नहीं होता, न कभी पहले हुआ है। मैंने कभी नदी किनारे बैठकर संगीत महसूस नहीं किया। भादों की हवाओं का वो ठंडापन मेरे लिए बस मौसम का बदलाव भर था। मैंने कभी सलीके से अपने बालों को भी नहीं संवारा था। काश तुमसे प्रेम करने के उजास को मैं कुछ पहले समझ पाता, तो संभव था कि मेरे सलवटों भरे कुर्तों में रंगों की बारिश आ धमकती। मेरे गले में पौरुषिक भारीपन आने से पहले कुछ मीठापन आता। मेरे अधरों पर सूखी बेरुखी परत की जगह चाशनी की भांति कुछ चिकनाहट आ जाती। काश तुमसे प्रेम करने के उजास को मैं कुछ पहले समझ पाता। जिस शाही से मैं तुम्हें ये खत लिख रहा हूँ उसमें भी मुझे कमाल की खुशबू आ रही है, जैसे नई किताब के पन्नों को सूंघकर एक पढ़ने वाला दूसरे ही लोक में पहुँच जाता है। मैं इस खत को यहाँ पूरा तो कर रहा हूँ, लेकिन अगला खत लिखने का इंतज़ार करना भी दूभर है। इन पन्नों में मैं अपनी आंखें छोड़ रहा हूँ कि जब तुम इन्हें पढ़ो तो मैं तुम्हारी भौहों और माथे की सलवटों की उछल कूद को समझ सकूँ और अगला खत तुम्हारी आंखों को स्थिरता से रोके रखने के लिए लिख सकूँ। सुनो, विदा लेता हूँ। किसी सितार के तारों को धुन मिलती है जब मेरी गली के तंग मोड़ से तुम्हारा दुपट्टा उड़ता हुआ नजर आता है।